मीमी एक छोटी सफेद बिल्ली थी जिसे ऊंची छलांग लगाने का बहुत शौक था। हर दिन वह छत पर बैठी चिड़ियों को उड़ते देखती और सोचती, काश मैं भी इतना ऊंचा कूद पाती। एक दिन उसने तय किया कि वह अभ्यास करेगी। वह कुर्सी पर कूदी, फिर टेबल पर, फिर दीवार पर। कई बार गिर भी गई, पर हिम्मत नहीं हारी। आखिरकार एक सुबह उसने दौड़ लगाई और धप्पा। मीमी ने पहली बार छत से पेड़ की डाल तक छलांग लगा ली। नीचे बच्चे तालियां बजाने लगे। मीमी मुस्कुराई और बोली, ऊंचा केवल सपना नहीं, मेहनत भी करनी पड़ती है। और उस दिन से गांव की छोटी जंपिंग क्वीन बन गई।